अभी साला अभी तक कहाँ था, ये खांसी की वजह से मार जाएगा साला, जल्दी दवा पिला। अबे चिंता मत कर छोटे, मैं ऐसा दवा लाया हूँ खांसी का बाप भी भाग जाएगा। चलो हाँ वो पैर पकड़। अभी मजा आएगा ना भिड़ो। क्या तकलीफ है भाई? अबे ठीक से पकड़, कैसे पकड़ रहा है? अभी साला कैसे दवा पिला रहा है साला, ये मार जाएगा। ठीक चलो से पकड़। हाथ थारी बात।